ଇତିହାସ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି ରାଜଧାନୀ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଥିବା ଅଙ୍କୁରା ହସ୍ପିଟାଲ ଭେଟି ଦେଇଛି ଏକ ବିରଳ ରେକର୍ଡ ତଥା ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରଥମ ୱାଟର ବେବି ଏଇ କଥା ଶୁଣିବା ପରେ ଆପଣ ଭାବୁଥିବେ ୱାଟର ବେବି କାହାକୁ କୁହନ୍ତି ସେ କ'ଣ ପାଣିରେ ଜନ୍ମ ନିଏ ହଁ ଆଜ୍ଞା ଆପଣଙ୍କ ଧାରଣା ବିଲକୁଲ ଠିକ୍ ଯାହାକୁ ସଫଳ କରିପାରିଛନ୍ତି ଅଙ୍କୁରା ହସ୍ପିଟାଲର ବରିଷ୍ଠ ସ୍ତ୍ରୀ ଓ ପ୍ରସୂତି ରୋଗ ବିଶେଷଜ୍ଞ ଡାକ୍ତର ଲୀନା ଦାସ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଟିମ୍ ଫର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଓଡ଼ିଶାରେ ୱାଟର ବର୍ଥିଂ ହେଇଛି ଆମର ଅଙ୍କୁରା ହସ୍ପିଟାଲରେ ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଏଇ ୱାଟର ବର୍ଥିଂଟା କ'ଣ ନା ଏଇଟା ଗୋଟେ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ବର୍ଥ ମୋଷ୍ଟ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ଭେଜାଇନାଲ ଡେଲିଭରି ତା ମାନେ ଯେମିତି ପେଟ ଭିତରେ ପିଲାଟା ପାଣି ସାଙ୍ଗରେ ରହୁଛି ଯେଉଁଟାକୁ ଆମେ ଆମ୍ନିଓଟିକ୍ ଫ୍ଲୁଇଡ୍ କହୁଛୁ ଆମେ ବାହାରେ ତାକୁ ଗୋଟେ ସେମିତି ଏନ୍ଭାରନମେଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିକି ଦେଉଛି ଯେଉଁଟାକି ଇନସାଇଡ୍ ଏ ପୁଲ୍ ଅର୍ ଜାକୁଜି ଯେଉଁଟାକୁ କୁହନ୍ତି ତା ଭିତରେ ମଦର୍କୁ ଆମେ ରଖିକି ସେଇଟା ଡେଲିଭରିଟା ଆମେ ପାଣି ଭିତରେ କରାଉଛୁ ସେଇଟା ହେଲା ୱାଟର ବର୍ଥ ଗଣେଶ ପୂଜାର ଶୁଭ ପରିବେଶ ଆପଣ ଦେଖୁଥିବା ଏହି ମହିଳା ଜଣକ ପାଣି ଭିତରେ ଏକ ସୁନ୍ଦର ପୁତ୍ର ସନ୍ତାନକୁ ଜନ୍ମ ଦେଲେ ଏ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ ବିଚିତ୍ର ଲାଗୁଥିବ କିନ୍ତୁ ଫାଇଦା କ'ଣ ରହିଛି ଜାଣିବା ପରେ କେହି କେହି ନିଶ୍ଚୟ ଏପରି କରିବାକୁ ଚାହିଁବେ ଫାଇଦା ହେଉଛି ଏଥିରେ ଗର୍ଭବତୀ ମହିଳାଙ୍କୁ କୌଣସି ପ୍ରକାରେ ଲେବର ପେନ୍ ବା ଯନ୍ତ୍ରଣା ହୁଏନି ସେପଟେ ଶିଶୁ ମଧ୍ୟ ବେଶ ସୁରକ୍ଷିତ ରହିପାରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମଦର ଯେଉଁମାନଙ୍କର ନର୍ମାଲ ଲେବର ପାଇଁ ଆମେ ଟ୍ରାଏଲ ଦେଉଛୁ ବେଳେବେଳେ ପେନ୍ ଅତ୍ୟଧିକ ହୋଇଥାଏ ସେମାନେ ଟଲରେଟ୍ କରିପାରନ୍ତିନି ତ ପାଣି ଭିତରେ 3-4 ସେଣ୍ଟିମିଟର ସର୍ଭିକ୍ସ ହେଲା ପରେ ଆମେ ପାଣି ଭିତରେ ରଖିଲେ କ'ଣ ନା ମଦରକୁ ଗୋଟେ ସ୍ମୁଥ୍ ଏନ୍ଭାରନମେଣ୍ଟ ମିଳେ ପେନ୍ଟା କମିଯାଏ ଆଉ ପେରିନିଆଲ ମସଲ ଯେଉଁଟା ଡେଲିଭରି ନର୍ମାଲ ଡେଲିଭରି ପାଇଁ ହେଲ୍ପ କରେ ପେରିନିଆଲ ମସଲ ଲୁଜନିଂ କରାଏ ସେଇଟା ତାକି ପେସେଣ୍ଟ ପେନ୍ଟେ କମ୍ ଅନୁଭବ କରିବେ ବଟ୍ ଡାଇଲେଟେସନ୍ ଯେଉଁଟା ସର୍ଭିକ୍ସର ଡାଇଲେଟେସନ୍ଟା ଠିକ୍ ରହିବ ଆଉ ଟିୟର ଯେଉଁ ମେଟର୍ନାଲ ଆମେ ଯେଉଁ ଡେଲିଭରି ସମୟରେ ଏପିସିଓଟମି ଦେଉଛୁ କି କ'ଣ ଟିୟରର ଚାନ୍ସେସ୍ ବି କମ୍ ରହିବ କାହିଁକିନା ମସଲ ରିଲାକ୍ସ ରହିଲେ ଡେଲିଭରିଟା ଇଜିଲି ହେବ ଆଉ ବେବିକୁ ବି ସେଇଟା ଗୋଟେ ନର୍ମାଲ ଏନ୍ଭାରନମେଣ୍ଟ ଭଳିଆ ଲାଗିବ ଯେମିତି ପେଟ ଭିତରେ ସେ ଆମ୍ନିଓଟିକ୍ ଫ୍ଲୁଇଡ୍ ଭିତରେ ଅଛି ବାହାରେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ୱାଟର ପୁଲ୍ ଭିତରେ ମଦର ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଡେଲିଭରି ପରେ ଆମେ ଇମିଡ଼ିଏଟଲି ବେବିକୁ ରିସୋସିଟେଟ୍ କରି ତାକୁ ସେମିତି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେବନି ଯେ ପୁଲ୍ ଭିତରେ ଡେଲିଭରି ହେଲେ ଛୁଆ ଡ୍ରାଉନିଂ ହେଇଯିବ ସେମିତି ନାହିଁ ସେଇଟା କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସୁପରଭିଜନରେ କରାହେବ ପହିଲେ ମେରା କ୍ରାଇଟେରିଆ ଏଇ ଥା କି ଡେଲିଭରି ଯେଉଁ ପ୍ରୋସେସ୍ ହେ ମତଲବ ଓ ଦୋନୋ କା ହେ କେବଲ ମେରା ନି ହେ ଲାଇକ ହି ଅଲସୋ ୱାଣ୍ଟେଡ଼ ଟୁ ବି ଅ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ପ୍ରୋସେସ୍ ଆଣ୍ଡ ଆଇ ଅଲସୋ ୱାଣ୍ଟେଡ଼ ହିମ୍ ଟୁ ବି ଅ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ପ୍ରୋସେସ୍ ତୋ ମେରା ଇଏ କ୍ରାଇଟେରିଆ ଥା କି ହଜବେଣ୍ଡ ଶୁଡ଼ ବି ଆଲାଉଡ଼ ଇନ୍ ଦ ଡେଲିଭରି ରୁମ୍ ଇଫ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଅ ନର୍ମାଲ ଡେଲିଭରି ତୋ ମୈନେ ଲୀନା ମ୍ୟାମ୍ ସେ ଇସ୍ ବାରେ ମେ ବାତ କିଆ ଥା ଆଣ୍ଡ ବାଦ ମେ ମୁଝେ ଏ ବାତ ବି ପତା ରିସର୍ଚ୍ଚ ସେ ପତା ଚଲା ଥା କି ହାଇଡ୍ରୋଥେରାପି ଥୋଡ଼ି ସି ପେନ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ମେ ହେଲ୍ପ କରତା ହୈ ଔର ଉସି କେ ଲିଏ ମୁଝେ ସ୍ପେସିଫିକ ହସ୍ପିଟାଲ ସେ ମେରା ଏକ୍ସରସାଇଜେସ୍ ହୋତା ଥା ୱିକଲି ଟ୍ୱାଇସ୍ ମେ ସେଭେନ୍ଥ ମନ୍ଥ ସେ ୟହାଁ ପେ ଏକ୍ସରସାଇଜେସ୍ କର ରହି ଥି ବଟ ବିଫୋର ଦ୍ୟାଟ ଅଲସୋ ମେ ଏକ୍ସରସାଇଜେସ୍ କର ରହି ଥି ଆକ୍ଟିଭ ରହତି ଥି ଔର ୟହାଁ ସେ ମୁଝେ ସପୋର୍ଟ ମିଲା ଔର ଏକ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପ୍ରିୟା କର ମ୍ୟାଡମ୍ ହେ ଓ ଆଏ ଥେ ଡ୍ୟୁରିଙ୍ଗ ମାଇ ୱାଟର ବର୍ଥ ତ ଉନ୍ହୋନେ ମୁଝେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ଲି ମସାଜେସ୍ ଦିଏ ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ହେଲ୍ପ କିଆ ଔର ବାଦ ମେ ମେରି ଯେ ମେମ୍ବ୍ରେନ୍ ରପ୍ଚର ହୁଇ ଥି ଓ ୱାଟର କେ ଅନ୍ଦର ହୁଆ ଥା ତ ମେରେ କୋ ପେନ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ମେ ହାଇଡ୍ରୋଥେରାପି କାଫି ଜ୍ୟାଦା ହେଲ୍ପ କିଆ ଥା ହମାରି ପ୍ରିଫରେନ୍ସ ଥି କି ହମେ ଏକ ଏସା ହସ୍ପିଟାଲ ମିଲେ ଏସେ ଡକ୍ଟର୍ସ ମିଲେ ଯୋ ହମେ ପେସେଣ୍ଟ କି ତରହ ନାହିଁ ଏଜ୍ ଏ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ ଫ୍ୟୁଚର ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ କି ତରହ ଟ୍ରିଟ କରେ तो उसके लिए हमने मल्टीपल हॉस्पिटल्स चेक किए भुवनेश्वर में कुछ जगह हमें डॉक्टर सही नहीं लगे जो हमारी इंक्वायरीज़ को उतना रेस्पेक्ट नहीं कर रहे थे कुछ जगह डॉक्टर सही मिले पर फैसिलिटीज़ उतना नहीं था बाद में हमने लीना मैम से और अंकुरा हॉस्पिटल से हमें इन्फॉर्मेशन मिली क्योंकि रिसेंटली ओपन हुआ था तो थोड़ा डिफ़िकल्ट था फाइंड करना पर बाद में गूगल पे हमें मिला हमने कॉन्टेक्ट किया अभिप्सा से उन्होंने लीना मैम से बात कराई पहले वीडियो कॉल पे हमें काफ़ी कंफर्टेबल लगा उन्होंने जो इवन वीडियो कॉल पे उन्होंने जो जिस तरीके से हमारी क्वेरीज़ को एंटरटेन किया और जो हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट दिया हम जो डाउट्स पूछ रहे थे उसके लिए भी एंटरटेन किया तो फैसिलिटीज़ और डॉक्टर के मैच से हमें अंकुर हॉस्पिटल बेस्ट लगा उसके बाद में यहाँ पर कुछ एडिशनल फैसिलिटीज़ भी थी जैसे वाटर बर्दिंग फिजियोथेरेपी सपोर्ट तो वो काफ़ी अच्छा प्ले आउट किया आपको नुआ नुआ लगु ହେଲେ ୱାଟର ବାର୍ଥ କନସେପ୍ଟ ବହୁ ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଚଳିତ ଚିକିତ୍ସା ବିଜ୍ଞାନରେ ଏମିତି ଏକ ଲ୍ୟାଣ୍ଡମାର୍କ ଆଚିଭମେଣ୍ଟ ଯାହା ଦେଶ ବିଦେଶରେ ଲୋକପ୍ରିୟ ହୋଇ ରହିଆସିଛି ଅନେକ ମହିଳା ଏଥିପ୍ରତି ଆଗ୍ରହୀ ଥିବାର ଲକ୍ଷ୍ୟ କରାଯାଉଛି
तेबे ओडिशारे भी ए कनसेप्ट एथर वास्तव रूप नेछि दुनिया को आसीछि आम राज्यर फास्ट वाटर बेबी। फर्स्ट टाइम भुवनेश्वर रे आमे गोटे नॉर्मल नेचुरल भाजनली डेलीवरी कलु, नॉर्मल डेलीवरी जो आपण माने कहंती सेटा कलु। सो वाटर डेलीवरी कलु आमे। वाटर डेलीवरी कौन ना मदर को जितना लेबर पेन आसे आमे गोटे जाकुजी अच्छी, जाकुजी रे प्रेसराइज्ड वाटर, वार्म वाटर जोड़ा हेल्दी थाए से मदर को इंट्रोड्यूस कलु, जहाद्वारा कि जो प्रेसराइज वाटर आसे मदर से कम्फर्टेबल फिल कले, रिलैक्स फिल कले, पेन भी कम है। ग्रेजुअली जो सर्विक्स अच्छी यूट्रस डायलेटेसन होगा आरंभ कला, ग्रेजुअली बेथ नॉर्मली बेबी केम आउट एंड द पेडियाट्रिक टीम वाज रेडी टू रिसीव द बेबी इन फ्रॉम वाटर। देन वी टू पुट द बेबी ओवर द मदर्स एब्डोमेन, देन ड्राई द बेबी एंड वी स्टार्टेड फीडिंग इमीडिएटली। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज बोथ मदर एंड बेबी फील रिलैक्सड एंड इमीडिएटली ब्रेस्ट फिडिंग वाज स्टार्टेड। आम ब्रेस्ट फिडिंग सांगे सांगे आम स्टार्ट कले, स्टार्ट करके बोथ मदर एंड बेबी बर्तमान सेफ अच्छा, हैप्पी अच्छा। आ मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग है फास्ट टाइम अंकुरा है, अंकुरा हॉस्पिटल भुवनेश्वर है। एंड दिस न्यू थिंग केम आउट दैट बो अल जिते अच्छा आम स्टाफ मैंने भी फास्ट टाइम इंट्रोड्यूस है दिस नर्माल व्टर डेलीवरी, कि समस्ते हैप्पी अच्छे एत स्मूथली मदर जड़े जाकुजी बस कि वाटर भितर आराम से डेलीवरी कर पार्ला। एक्चुअली वाटर बर्थ पाई सर्टेन प्रीरिक्विजिट्स दरकार आमको, जोटा कि अंकुरा हॉस्पिटल आम वाटर बर्थ पाई अवेलेबल अच्छी सब गोटे टीम वर्क एटा से नहीं जे मु खाली एका आसिकी वाटर बर्थ कर देबे, दैट्स ए टीम वर्क। से समय रे आमर फिजियोथेरापिस्ट मानकर भी बहुत रोल अच्छी, जोटे आमर से समय रे आमे फिजियोथेरापिस्ट को पूरा रखिथिलु, से कंटिन्यूअसली एक्सरसाइज कराउथिले तांकर बर्थिंग बॉल एक्सरसाइजेस आउ बहुत सारा मेथड से तमे तांको आमे एक्सरसाइज करी तांको रिलैक्स रखिथिलु, ताकि 3 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर भी हेला से एत्ते पेन जानी पाले नी, आउ आराम से तंकर डेलीवरी वाटर भितर ही हेला। तेणु दिस इज ए न्यू कॉन्सेप्ट जोटा अंकुरा हॉस्पिटल आनी भुवनेश्वर रे, आउ एटा ऑलमोस्ट मु कहिबी एटा ओडिसा रे फर्स्ट टाइम पई हेला, अगुरु केबे एटा ओडिसा रे हेई नथिला जोटा कि अंकुरा हॉस्पिटल ले ही हेला। बाकी हॉस्पिटल्स में जैसे कोई नंबर नहीं देते हैं ये सब होता है, यहाँ पे मैं व्हाट्सएप पे भी पूछती थी सारी छोटी क्वेरीज, इवन मैडम भी मुझे कॉल करके, लीना मैम भी मुझे कॉल करके पूछते थे कि आज ये टेस्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, और बाद में अल्ट्रासाउंड में भी मेरे साथ अकम्पनी करते थे मैडम खुद, और वो देखते थे कि सब चीज़ें सही है या नहीं है। मैं काफ़ी बार आती थी मैम के पास, तो शी यूज़ टू ऑलवेज एंटरटेन मी, हर बार उन्होंने मेरे क्वेरीज को रिस्पॉन्ड किया है, मुझे पूरा रिस्पेक्ट दिया है उन्होंने मेरी जो भी रिक्वायरमेंट्स थी। मैंने बर्थ प्लान बनाया था और उसी अकॉर्डिंग मैम ने ऑलमोस्ट सारी चीज़ों को, उन्होंने मेरा ये करने के लिए कोशिश किया, सारी चीज़ों को फुलफिल करने के लिए मैम ने पूरी कोशिश किया है। बेस्ट मेमोरी जब बर्थ हुआ, जब ये निकला, जब मैं वहाँ पे लाइव प्रेजेंट था तो मेरे को अच्छा लगा, और ये मतलब डिफरेंट प्रोसेस होता है, नॉर्मली मेल मेंबर ऑफ सोसाइटी को ये एक्सपीरियंस करने को नहीं मिलता है, लोग विलिंग भी कम होते हैं, हम बर्थ को बहुत ही कैजुअली ले लेते हैं। तो पेरेंट्स को भी मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि उन्हें एक्टिवली इन्वॉल्व होना चाहिए, और जब अंकुरा जैसे हॉस्पिटल्स हैं, इवन भुवनेश्वर जैसे सिटीज़ के अंदर, जैसे नॉर्मली मेट्रो सिटीज़ में ही लोग ज़्यादा एंटरटेन करते हैं, पर भुवनेश्वर में भी कर रहे हैं, लोग सपोर्ट कर रहे हैं, तो थ्रू आउट एंगेज रहो, पूरा पार्टिसिपेट करो, तो ये एक मिरेकल प्रोसेस है, वरना हम उसको एक्सपीरियंस नहीं कर सकते हैं। ये हम तीनों के लिए जो प्रेजेंस था, बेबी आने वाला, बेबी का फर्स्ट मोमेंट लाइफ का, हम तीनों उसमें प्रेजेंट थे, तो डेफिनेटली ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी मेमोरी रही है। दर्शक बंधु, बिना अपॉइंटमेंट रे सबु रोगर सफल उपचार जानिबा पई हेले एबे ही सब्सक्राइब करंतु अमर YouTube चैनल प्रिकॉशन फॉर हेल्थ, आ बेल आइकन क्लिक कला फळ रे आपण हेल्थ रिलेटेड वीडियो सहित रहिबे अपडेट।